हेलो गाइज, मैं हूँ बबलू और आज मैं कुछ अलग करने वाला हूँ क्योंकि आज नींबू को हम ट्रैक्टर बनाने वाला हूँ। और आप लोग वीडियो में बने रहें और हम चलते हैं ट्रैक्टर बनाने।
तो दोस्तों, आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करना, और अगर आप लोग वीडियोज़ में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलते हैं फिर से अगले वीडियोज़ में। इसके लिए टाटा, बाय बाय।